आज हम बात करने वाले हैं दुनिया के सबसे महंगे हेलीकॉप्टर के बारे में। नंबर 5 पर आता है बेल 525। इसकी टॉप स्पीड 305 किलोमीटर पर आ रही है। ये 113 करोड़ का हेलीकॉप्टर है। नंबर 4 पर आता है एयरबस H215 सुपर पूमा। इसकी टॉप स्पीड 260 किलोमीटर पर आ रही है। ये 117 करोड़ का हेलीकॉप्टर है। 3 पर आता है सिकोर्स्की S92। इसकी टॉप स्पीड 305 किलोमीटर पर आ रही है। ये 134 करोड़ का हेलीकॉप्टर है। नंबर 2 पर आता है अगस्टा वेस्टलैंड AW101। इसकी प्राइस की बात करें तो ये 158 करोड़ का हेलीकॉप्टर है। और नंबर 1 पर आता है एयरबस H225 सुपर पूमा। ये दुनिया का सबसे महंगा हेलीकॉप्टर है। इसकी टॉप स्पीड 330 किलोमीटर पर आ रही है। ये 204 करोड़ का हेलीकॉप्टर है।